एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर अथवा पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। बर्तमान जहाँ सूचना मिली ओडिशा रे आउ 4 दिन प्रबल वर्षा को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर केतेक जिला वार्निंग जारी होइछि। तेबे आगामी ओडिशा रे केउ सब जिले में अधिक मात्रा वर्षार संभावना रही यार प्रभाव केउ जिले में केते प्रतिशत पड़िबो ताने वीडियो रे संपूर्ण अपडेट पाई परिबे। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर तिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखंतु, जहाँ पर न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित संपूर्ण सूचना हम चैनल रे आपण पाई परिबे। ताले लेट न करी चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तो वर्तमान जहाँ सूचना मिली उत्तर बंगोपसागर सक्रिय रही घूर्णिबलय यह प्रभाव में आगामी 48 घंटा मध्य यह लघुचाप रूप नेब जमापड़ी। यह प्रभाव में अगस्ट 27 तारिख से राज्य में विभिन्न जिले में प्रबल अति मात्रा वर्षा होने चेतावनी जारी करिछि भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेबे आसंता 24 घंटा मध्य मयूरभंज, केन्दुझर, ढेंकानाल, अनुगुल, जाजपुर, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा एवं कटक जिले में प्रबल वर्षा ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि पाणीपाग केन्द्र पक्षरु। एहासह सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, देवगढ़, संबलपुर, बरगढ़, सोनपुर, बौद्ध, बलांगीर, नुआपड़ा, कंधमाल, नवरंगपुर, कोरापुट, मालकानगिरी, नयागढ़, खोर्धा, पुरी, बालेश्वर एवं भद्रक जिले में प्रबल मात्रा वर्षा येलो वार्निंग जारी होइछि जलवायु केन्द्र पक्षरु। अगस्ट 25, 26, 27 तारिख में अति प्रबल वर्षा को ध्यान रखी मयूरभंज और केन्दुझर जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि। सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, अनुगुल, ढेंकानाल, जाजपुर, जगतसिंहपुर, भद्रक, बालेश्वर, केन्द्रापड़ा, कटक, कोरापुट और मालकानगिरी जिला प्रबल वर्षा को नहीं येलो वार्निंग जारी होइछि पाणीपाग केन्द्र पक्षरु यह स्पष्ट जमापड़ी। सेपरी जुलाई 27, 28 तारिख में प्रबल मात्रा वर्षा केन्दुझर और मयूरभंज जिला को येलो वार्निंग जारी होइछि। तेबे आगको ओडिशा रे प्रबल मात्रा वर्षार संभावना रही एवं 5 दिन यह अधिक मात्रा केतेक जिले में प्रबल मात्रा तांडव रचिबो। सेतिपई आपण माने अलर्ट रहंतु। तेबे आपण माने कोन जिल्लारु आम वीडियो को देखुचंती, आपण कोन जिल्ला रे वर्षार परिमाण केमल रहिछि वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करि जणांतु। ता यहा थिला आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपण मानको भल लागि थाए ताले वीडियो को लाइक करंतु, सांग साथी मानक सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा शेयर करंतु। जदि हम चैनल रे आपण न अछंती प्रथम थर पय हम चैनल रे आपण वीडियो देखुचंती ताले चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखर तिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखंतु, जहाँ पर न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट, स्वागत ओडिशा।